हाय गाइस, वेलकम टू ऑटोमोबाइल एक्सप्लेन। आज हम देखने वाले हैं 2013 की स्विफ्ट VXI की इंजन नॉइज़। इसमें इंजन नॉइज़ में टैपेट और अल्टरनेटर और AC पुल्ली का नॉइज़ आ रहा है। ये गाड़ी चली है अराउंड 51,000। तो आइए देखते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑटोमोबाइल एक्सप्लेन। अगर आपको इससे कुछ हेल्प हुई हो या आपको कुछ नॉलेज मिली हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक यू।